तो गाइज आज तो रोहित भाई फाइनली बुलडोजर के टायर निकाल दिए। राम राम भाई सारे भाइया ने। तो गाइज सुबह सुबह रोहित भाई पहुंच गए प्लॉट पे और तभी जेसीबी भी आ गई थी क्योंकि आज स्विमिंग पूल के लिए गड्ढा खोदना था। तो गड्ढा खुदवाने के बाद पूरी टीम लग जाती है बुलडोजर के टायर निकालने, क्योंकि बुलडोजर में 10 टायर लगने की वजह से काफी ज्यादा दिक्कत हो रही थी। टायर लगने की वजह से ट्रैक्टर घर तक नहीं पहुंच पा रहा था और फिर एक एक करके पिछले दोनों टायर और अगले दोनों टायर खोल लेते हैं और ट्रैक्टर की पुरानी लुक कर देते हैं। और टायर खोलने के बाद रोहित भाई ट्रैक्टर की टेस्टिंग ले लेते हैं और फिर हैरो के साथ भी टेस्टिंग ले लेते हैं और पावर चेक करने के बाद बुलडोजर और मिनी कूपर को लेके पहुंच गए वॉशिंग कराने। और वॉशिंग कराते कराते रात हो गई थी तो ट्रैक्टर लेके पहुंच गए घर। तो ऐसे ही मिनी ब्लॉग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।